साहब गुड मॉर्निंग। जैसा कहा सुबह सुबह सेठ जी का फोन आया कि काम करना है आप लोग को टॉप लेवल पे, तो हम लोग वैसे ही आ चुके हैं टॉप फ्लोर पे काम करने के लिए। और हमारा काम है वो 2.5 का पाइप का मेन कनेक्शन करने के लिए। आप लोग देख सकते हैं इधर, इसमें हम लोग कनेक्शन किए हैं। आगे की तरफ उधर आप लोग देख सकते हैं कि उधर हम लोगों ने काम किया है। और फाइनली हमारा 2 मिस्त्री लग चुके हैं। एक ये नीर वाटर वेस्ट वाटर का पाइप डाल रहे हैं और एक मेन लाइन का पाइप डालने के लिए वो चैनल वगैरह फंसा रहे हैं, कटिंग लगा रहे हैं। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए धन्यवाद।